हाय फ्रेंड्स, मैं मनीष और आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं वोल्क्सवैगन वेंटो के बारे में। तो ये कार है वोल्क्सवैगन वेंटो और आज के इस वीडियो हम करने वाले हैं इस कार का इंजन ओवरऑल। तो ये कार हमारे पास आई हुई है ऑयल कंज्यूम की वजह से, यानी कि इस कार में जो इंजन ऑयल है वो बार बार खत्म हो रहा है और ये कार व्हाइट स्मोक देती है और सुबह सुबह ये कार कभी कभी तो स्टार्ट ही नहीं होती है। यानी कि इसका इंजन का जो कंप्रेसर है इतना लो हो जाता है, ये सुबह सुबह कंडीशन में तो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होती है, इतना कंप्रेसर इसका वीक है। ओके, तो आज की इस वीडियो हम करने वाले हैं इस कार का इंजन ओवरहॉल। तो अभी मैं इस कार का जो वीडियो है ओनली मैं फिटिंग का बनाने वाला हूँ और जो पार्ट्स हैं उनको खोलने का कोई वीडियो मैं नहीं बनाने वाला हूँ, क्योंकि फिर वो वीडियो बेसिकली ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, क्योंकि ओवरऑलिंग का जो वीडियो होता है उसमें भी काफ़ी टाइम लगता है। तो इसलिए अब मैं कम्प्लीटली ओनली आपको एक फिटिंग का वीडियो देने वाला हूँ। तो इस कार में जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको बता चुका हूँ, इसमें है ऑयल कंजस्शन की प्रॉब्लम। तो ये कार ऑयल खा रही है, यानी कि बार बार ऑयल को कम कर रही है, जबकि कहीं से कोई ऑयल में प्रॉब्लम नहीं है, कोई लीकेज नहीं है, कैसी भी कहीं प्रॉब्लम नहीं है। तो आज के इस वीडियो में करने वाले हैं इस कार का इंजन ओवरऑल। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को देखते रहिए और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए, क्योंकि अगर आप बेल आइकन प्रेस नहीं करते तो आपको वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलता है। तो प्लीज बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको सारे वीडियो का नोटिफिकेशन ऑटोमेटिकली मिल जाया करे। तो जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं तो अगर आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो आपको नोटिफिकेशन आ जाता है। तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट। तो ये कार है वोल्क्सवैगन वेंटो पेट्रोल TSI इंजन। तो अभी हमने इस कार का पूरा कम्प्लीटली इंजन खोला हुआ है और इस कार में हम चेंज कर रहे हैं कुछ पार्ट्स। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये है इस कार का सिलेंडर ब्लॉक। तो यहाँ पर अभी हमने फिटिंग कर दी है इसकी क्रैंकशाफ्ट। तो ये है इसकी क्रैंकशाफ्ट। ओके, तो क्रैंकशाफ्ट ऑलरेडी हमने फिटिंग कर दी है। तो ये है इसके क्रैंकशाफ्ट के कवर और अभी हम फिटिंग करेंगे इसके सिलेंडर पिस्टन और पिस्टन रिंग और सिलेंडर हेड। तो ये कार है पेट्रोल इंजन। ओके, तो ये पेट्रोल इंजन है। तो हमने ऑलरेडी पहले भी काफ़ी वीडियो बनाए हुए हैं डीजल इंजन पर। तो अभी करेंगे हमें कम्प्लीटली इस इंजन को ओवरऑल। तो कंटिन्यू वीडियो देखते रहिए, करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट। तो फाइनली फ्रेंड्स अभी हम करने वाले हैं इस इंजन में सिलेंडर पिस्टन फिटिंग। तो ये है इसके सिलेंडर पिस्टन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें 3 रिंग लगती है। तो सबसे ऊपर जो रिंग आएगी उसको हम बोलते हैं टॉप रिंग, बीच में जो रिंग है वो भी कंप्रेसर रिंग है और जो सबसे नीचे 3rd नंबर पर जो रिंग आएगी वो आएगी इसमें ऑयल रिंग। ओके, तो इसमें 4 सिलेंडर हैं, यानी कि 4 पिस्टन इसमें लगते हैं। तो ये है इसका सिलेंडर ब्लॉक और सिलेंडर ब्लॉक का ये है इसका बोर वाला एरिया। ओके, ये 2 और एक 3 और एक 4, तो टोटल इसमें 4 पिस्टन होते हैं। और ये है इनकी पिस्टन रिंग। तो पिस्टन रिंग का भी आप देख सकते हैं ये एरो लगा करके दिया हुआ है, मार्किंग करके दी हुई है कंपनी ने, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, फर्स्ट सेकेंड थर्ड। ओके, तो ये 4 पैकेट हैं इसके अंदर और चारों पैकेट में आप देख सकते हैं ये इसमें ऑयल रिंग के लिए और टॉप रिंग के लिए सबसे ऊपर वाला मार्क ये एरो करके दिया हुआ है। बीच वाली रिंग जो है वो इसके अंदर है, तो ये बीच वाली जगह पर आएगी और सबसे नीचे वाली जो रिंग है वो ऑयल रिंग है। तो अभी हम सबसे नीचे वाली जो रिंग है इसमें ये निकालते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये है इसकी ऑयल रिंग। ओके, और ये है इसकी कंप्रेसर रिंग। ओके, और ये है इसकी टॉप रिंग। तो ये है इसकी कंप्रेसर रिंग और ये है इसकी टॉप रिंग, कंप्रेसर रिंग और ये तीन रिंग है, ये तीनों रिंग हैं इसकी ऑयल रिंग। तो अभी हम ये तीनों रिंगों को फिटिंग करेंगे इसके सिलेंडर पिस्टन के ऊपर। तो करते हैं इसको फिटिंग। हमने यहाँ पर इसमें ऑयल रिंग और इसकी स्प्रिंग फिटिंग कर दी। अब ये दूसरी जो रिंग है इसको फिटिंग कर रहे हैं। ओके, तो ये ऑयल रिंग कम्प्लीटली फिटिंग हो चुकी है, जो कि है पिस्टन के सबसे नीचे वाले एरिया में। ये आप देख सकते हैं इस तरीके से, ये सबसे ऊपर बीच वाला एरिया है और ये है सबसे नीचे वाला एरिया जो कि है ऑयल रिंग के लिए। तो जो इस जगह की जो रिंग थी ऑयल रिंग, ये वाले एरो की ये वाली रिंग हमने इस पिस्टन में इस जगह पर फिटिंग कर दी है। और अभी हम ये बीच वाली जो रिंग है, ये वाला जो सेंटर वाला ये रिंग है, इस वाली रिंग को फिटिंग करेंगे हम इस जगह पर। तो यहाँ पर हमें इसमें चेक करना होता है कंपनी की ब्रांडिंग, जैसे कि इस पर ब्रांड और टॉप लिखा हुआ है। तो ये वाला जो एरिया है इसको हम इस तरीके से फिटिंग करेंगे।
और अभी हम ये सबसे ऊपर वाली रिंग है जो कि इस एरो पर है, इस एरो वाली रिंग को हम सबसे ऊपर लगाएंगे। तो इसमें भी यहाँ पर कंपनी की जो ब्रांडिंग है इसको सबसे ऊपर रखना है इस तरीके से। तो हम इसको भी इस तरीके से फिटिंग कर देते हैं। ओके, तो जिस तरीके से अभी हमने ये रिंग लगाई है सेम यही स्टेप से हम बाकी की रिंगें भी फिटिंग कर देते हैं। ओके, इसी तरीके से हम बाकी की ये रिंगें और इन पैकेट पे जो रिंगें हैं वो बाकी की रिंगें सारे पिस्टनों के ऊपर कंप्लीट कर देते हैं। बताओ, अभी हमने इसके जो सिलेंडर पिस्टन थे वो सभी क्लीन कर दिए हैं और यहाँ पर अभी हम फिटिंग करने वाले हैं इसके पिस्टन। तो ये है इसका पिस्टन और ये है इसका स्पेशल टूल जिसकी है रिंग क्लिप और ये है नया इंजन ऑयल। तो लुब्रिकेशन करने के लिए इंजन ऑयल की ज़रूरत होती है। ओके, ये है इसका रिंग पुलर। तो ये सिलेंडर ब्लॉक। तो करते हैं पिस्टन फिटिंग। तो यहाँ पर ये है सिलेंडर नंबर 1। तो इस जगह पर हमने कनेक्टर नोड पर इसकी मार्किंग की हुई है सिलेंडर नंबर 1 की। और इसमें फिटिंग है इसकी ऑयल रिंग, कंप्रेसर रिंग और टॉप रिंग। तो ये इसकी मेन कंप्रेसर रिंग, ये इसमें दूसरी जो भी है ये भी कंप्रेसर रिंग है और जो तीसरी है ये है इसका ऑयल रिंग। तो अभी हम इस जगह पर लुब्रिकेशन करेंगे ऑयल का और इस जगह पर लुब्रिकेशन करेंगे ऑयल का और इस जगह पर लुब्रिकेशन करेंगे ऑयल का। तो आपको पिस्टन पर अच्छे तरीके से इस पर ऑयल लगा देना है। सिलेंडर ब्लॉक में भी आपको इसमें लुब्रिकेशन करना होगा और इसके बाद आपको ये इस तरीके से फिटिंग करना है। तो ये पिस्टन पर एक एरो का निशान है, ये एरो आपको इसके टाइमिंग की साइड में लेना है। थोड़ा लोहेगा थोड़ा बाइक का। तो ये आपको इस तरीके से इसका जो पिस्टन है इसको अंदर इस तरीके से आपको पुश कर देना है एक हैमर की हेल्प से। तो इस पिस्टन पे भी ये एरो का निशान है, ये वाला जो एरो का निशान है इस वाले निशान को हम टॉप की साइड में लेते हैं। और इसकी जो पिस्टन रिंग है इन्हें सेट करना है। तो ये है इसका कैप, इस कैप पे भी हमें लुब्रिकेशन करना है और इसको हम पीछे की साइड लगा देते हैं अभी। तो यहाँ पर आपको ये इंजन में राउंड लगा के चेक करना होता है पिस्टन। ये 2 पिस्टन हमने लगाए हैं, क्रैंकिंग बिल्कुल एकदम फ्री होनी चाहिए। तो अभी बिल्कुल फ्री है, ज़रा भी लोड नहीं है इस समय क्रैंक घुमाने पर। ओके, तो अभी हम इसको टॉप पर ले लेते हैं सिलेंडर नंबर 1 और 4 को और इसके बाद अभी फिटिंग करेंगे हम इसमें 2 नंबर पिस्टन और 3 नंबर पिस्टन। तो ये है इसका 2 नंबर पिस्टन जो कि हमने इस जगह मार्किंग की हुई है नंबर की। अभी हमने इसके चारों पिस्टन फिटिंग कर दिए और इसके बाद हम फिटिंग करने वाले हैं इसके कनेक्टर और कैप। तो ये है इसका कैप और आपको इसमें यहाँ पर जो ब्रांडिंग है इसको आपको ऊपर की साइड लेना है इस तरीके से और ये लुब्रिकेशन करके आपको फिटिंग करना है।
तो यहाँ पर हमने ऑलरेडी इसमें 2 नंबर, 1 नंबर और 4 नंबर का जो कैप था वो लगा दिया है। तो अभी मैं 3 नंबर कैप लगा रहे हैं और इसके बाद हम फिटिंग करेंगे इसका सिलेंडर हेड और बाकी का ऑयल पम्प, जो भी इंजन के पार्ट्स हैं। कंटिन्यू वीडियो देखते ही करते हैं इसकी बाकी की फिटिंग। और इसको आपको टाइट करना है अभी सारे बोल्टों को, और उसके बाद हम राउंड लगा के चेक करेंगे इसकी क्रैंकशाफ्ट। ले चेक करा। तो ये बोल्ट टाइट करने के बाद आपको इसमें एक स्मॉल प्ले होती है, वो चेक करनी होती है। तो ये इस तरीके से सब प्ले है, तो ये प्ले होना बहुत ज़रूरी है। ओके, तो ये आप देख सकते हैं सब प्ले है बराबर। अब एक बार हम इसकी क्रैंकशाफ्ट को रोटेट करके चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये क्रैंक में राउंड लग रहे हैं, बिल्कुल प्रॉपर लग रहा है, कैसे भी कोई टाइटनेस नहीं है इंजन के अंदर। तो ये बिल्कुल फ्री होना चाहिए। ओके, तो करते हैं इसके भी बाकी की फिटिंग। तो अभी फिटिंग करते हैं इसका ऑयल पंप। तो ये है इसका ऑयल पंप चेन। तो ये आपको इस तरीके से लगा देना है। तो उसको फिटिंग करने से पहले आपको इसका प्रेशर चेक करना होता है। इस तरीके से अभी अपने इसमें नया ऑयल डाल करके इसका प्रेशर टेस्ट किया था। और ये है इसका ऑयल पंप गियर। ओके, इस तरीके से लगा देते हैं। और ये इस जगह कॉलर पर, यहाँ इस क्रैंकशाफ्ट की कॉलर पर ये वाला पॉइंट आपको फिक्स करना है इसमें, इस गियर का। तो इसका ये क्वार्टर पिन है, ये आपको इस जगह पर फिटिंग करना है इस तरीके से। ओके, और अभी हम इसके सभी बोल्टों को लगा देते हैं। तो ये इस तरीके से इसका जो ऑयल पंप चेन है वो लग जाता है। और इस जगह भी हम लगाएंगे इसका चेन गाइड। यहाँ पर इस ऑयल पंप में ओनली 3 बोल्ट होते हैं, उसके बोल्ट टाइट करने। और इस जगह भी हम लगाते हैं इसका चेन गाइड। तो ये है इसका प्लास्टिक का चेन गाइड, और ये टेंशनर का भी काम करता है, यानी कि इसकी चेन को टाइट भी करता है। ये आपको इस तरीके से पहले इसका बोल्ट लगा देना है, इसके बाद आपको इसकी स्प्रिंग लगानी है इस तरीके से। ये इसका टेंशनर और ये इसका चेन गाइड, ये दोनों का काम कर रहा है। तो फाइनली फ्रेंड्स, अभी हमने इस कार का जो सिलेंडर ब्लॉक था पूरा कम्प्लीटली फिटिंग कर दिया है। इसको आपको लेना होता है इसकी टाइमिंग वाली साइड में। ओके, तो इसमें ये 2 नंबर पिस्टन और ये था इसका 4 नंबर का सिलेंडर पिस्टन। और ये है इसका सिलेंडर हेड, इसको हमने अभी बाल वगैरह इसके ग्राइंड करके लिए हुए हैं, यानी कि हमने इसके बाल जो भी थे उसको ग्रीन करा कर लिया हुआ है और पूरा क्लीन करवा करके सर्विस वगैरह कराया है इसका हेड। अभी फिटिंग करने वाले हैं हम इसके ऊपर सिलेंडर हेड गैस्केट और सिलेंडर हेड। तो अभी हम इसके ऊपर फिटिंग करेंगे इसका सिलेंडर हेड। ओके, तो ये है इसका सिलेंडर हेड। तो करते हैं इसको। तो अभी हम लगा रहे हैं इसका सिलेंडर हेड। ओके, तो ये इस तरीके से आप इसका सिलेंडर हेड है इसको फिटिंग कर सकते हैं। तो अभी लगाते हैं इसके सिलेंडर हेड के सभी बोल्टों को। तो इस जगह पर लोकेशन है इसके सिलेंडर हेड के बोल्ट्स की। तो इन जगह पर हम इसके सभी सिलेंडर हेड के बोल्ट लगा देते हैं। तो ये आपको इस तरीके से इसके सभी बोल्ट लगा करके फिर हम इसको टाइट करेंगे। और इसके बाद फिटिंग करेंगे हम इसका पीछे की साइड में
इसका कमिटेड एल्बो ट्राइवेल, और इस जगह पर ये है इसकी सेंसर रिंग। तो इसको आपको फिटिंग के लिए टाइम पर लेना होता है, यानी कि इसको आपको इस तरीके से फिटिंग करना है। इसमें आप एक छोटा सा ये होल देख सकते हैं, इस छोटे वाले होल को आपको इस वाले पॉइंट पर लेकर के फिटिंग करना होता है जब आपको पिस्टन टॉप पे रखना है। ओके, तो इस तरीके से ये हमने फिटिंग कर दिया है पिस्टन टॉप वाली कंडीशन पर। तो अभी हम यहाँ पर फाइनली इन सभी बोल्टों को टाइट करने वाले हैं 85 Nm यानी न्यूटन मीटर की पावर से। ओके, तो करते हैं इसको टाइट। तो अभी हमने इसको 85 Nm की टॉप पर सेट किया हुआ है, और इसमें आपको ये एरो अपनी साइड लेना है, जिस साइड आपको बोल्ट टाइट करना है। ओके, तो जैसे ये कट बोल जाता है उसके बाद आपको टॉप नहीं खींचना होता। फ्रेंड्स, जैसा कि अभी हमने इसका जो सिलेंडर हेड था पूरा कंप्लीट कर दिया है, और अभी हमने इस जगह पर लगा दिया इसके टैपेट रॉकर। तो ये इसके टैपेट रॉकर हैं जो कि बाल को लिफ्ट करने का काम करते हैं। ओके, और ये साइड भी इसके टैपेट रॉकर लगे हुए हैं जो कि हैं इसके इंटेक साइड में, और ये है इसका एग्जॉस्ट साइड। तो एग्जॉस्ट साइड मीन्स जिस साइड इसका जो साइलेंसर होता है, जो एग्जॉस्ट गैस होती है, जो गर्म हवा होती है, जहाँ से गैस एग्जिट होती है, वो एग्जॉस्ट साइड होता है। और जो इंटेक साइड है, जिस साइड से ऑक्सीजन अंदर जाती है, वो इंटेक साइड है। तो हमने इंटेक साइड वाले जो टैपेट रॉकर थे वो लगा दिए हैं। तो इसकी ये कुछ पिन है, ये मैं आपको चेक करा देता हूँ कि देखिए इस तरीके से जंप करती है, ये सभी पिन इसकी जंप कर रही हैं। तो ये इस तरीके से जंप करती है। तो ये इस तरीके से आप देख सकते हैं जंप करती है, ये देखिए। ओके, ये प्रॉपर जंप कर रही हैं सारी पिनें, ये आप देख सकते हैं सारी पिनें, और इस साइड भी ये जंप कर रही है। ओके, तो अभी इसमें कुछ पिन ऑलरेडी पहले ख़राब थी, तो वो पिन हमने रिप्लेस कर दी है, जैसा कि ये है। तो मैं आपको इसकी दूसरी पिन जो हमने रिप्लेस की है, ये मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये पिन आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल भी जंप नहीं कर रही है। ये मैं काफ़ी ज़ोर से दबा रहा हूँ उसे, लेकिन ये जंप नहीं कर रही है। तो ये कुछ इस तरीके से इसमें प्रॉब्लम है, ये पिन जो है ये जाम हो जाती है। तो ये हमें रिप्लेस करनी होती है जिस कंडीशन में ये जाम हो जाती है। तो ऑलरेडी हमने ये सारी पिनें इसकी रिप्लेस कर दी हैं। तो ओनली इसमें ये 5 पिनें इसकी थी जो जाम थी, तो हमने 5 पिनें इसकी चेंज कर दी हैं। तो इसको बेसिकली हाइड्रोलिक पिस्टन बोलते हैं, HLA। ओके, तो ये हाइड्रोलिक लीफ एडजस्टमेंट है इसका नाम, शॉर्टकट में हम इसे HLA बोलते हैं। तो अभी हमने ये 5 इसमें जो पिस्टन थी इसकी वो जाम हो चुकी थी, वो हमने रिप्लेस कर दी है। और साथ ही साथ अभी हमने इस जगह पर ये इसकी जो ओरिंग होती है, वो ओरिंग हमने रिप्लेस कर दी है, क्योंकि इसमें जो मेन जो प्रॉब्लम आती है प्लग शॉर्ट होने की, वो इस जगह से इंटरनल ऑयल लीकेज जो होता है उसकी वजह से इसका प्लग जो है वो शॉर्ट होता है। तो अभी हम करने वाले हैं इसके ऊपर फिटिंग इसका टैपेट कवर, यानी कि सिलेंडर हेड कवर। तो ये है इसका सिलेंडर हेड कवर, तो उसको फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पर ये है इसकी दोनों कैम शाफ्ट, जिसमें फिटिंग है इसमें इंटेक और एग्जॉस्ट कैम शाफ्ट। तो उसको हमने अच्छे से क्लीन कर लिया, क्लीन करने के बाद अभी फिटिंग करते हैं। ओके, फिटिंग करते हैं इसका सिलेंडर हेड कवर। तो उसको आपको काफ़ी केयरफुल तरीके से फिटिंग करना है, अच्छे तरीके से। ओके, और इस जगह रख करके इस तरीके से अब आपको उसके सभी बोल्टों को लगाना है। तो ये हैं इसके कुछ बोल्ट्स। तो
अभी हमने इसके सभी बोल्ट लगा दिए हैं। तो यहाँ पर साइड में लगते हैं 2 बड़े बोल्ट्स और बीच में आते हैं छोटे वाले बोल्ट्स। तो ये आपको 5 नंबर की एलंकी से इसके सभी बोल्टों को टाइट करना है। ओके, तो सभी को टाइट करने के बाद फिटिंग करते हैं इसके बाकी के। फिटिंग करेंगे हम इसका बाकी का जो भी टाइमिंग चेन वगैरह है, चेन गाइड। ओके, तो अभी कम्प्लीटली हम इसके सभी बोल्टों को टाइट कर देते हैं। तो यहाँ से हमें बीच वाले बोल्ट से इसके टाइट करने हैं इस तरीके से। ओके, क्योंकि अगर आप जरा भी एंगल गलत तरीके से टाइट करते हैं तो टैपेट कवर जो है वो बेंड होने के चांस रहते हैं या क्रैक होने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि ये एलुमिनियम का इसका टैपेट कवर होता है। इसका हम टाइमिंग साइड का टाइमिंग चेन गाइड वगैरह और इसका एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड, इंटेक मैनिफोल्ड और इसके स्पार्क प्लग। ओके, तो अभी हमने इसका जो सिलेंडर पिस्टन था वो इसको हमने टॉप पर ले लिया, यानी कि टीडीसी पोजीशन पर। तो इस जगह पर आप इस 1 नंबर का जो प्लग होता है उस प्लग को खोल करके आप इसमें एक वायर डाल सकते हैं, जो कि वेल्डिंग वायर होता है या कोई स्क्रू ड्राइवर उस टाइप का। आप इस तरीके डाल करके आप इसका टीडीसी चेक कर सकते हैं। तो ये मैं उनके लिए बता रहा हूँ जिनके पास टूल नहीं है। ओके, तो मैं भी अभी इसको बिना टूल के मिलाने वाला हूँ। इसका टाइमिंग किस तरीके से आप इसका टाइमिंग मिला सकते हैं। बाकी का इसका स्पेशल टूल होता है जिससे आप इसकी टीडीसी पोजीशन चेक कर सकते हैं और पीछे से इसकी कैम शाफ्ट जो है वो लॉक कर सकते हैं। तो अभी मैं मार्किंग वाला आपको टाइमिंग बता रहा हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने कैम शाफ्ट पर मार्किंग की हुई थी। ओके, और मैंने टाइमिंग चेन पे भी मार्किंग की हुई थी। तो ये मार्क वाला एरिया, मार्क वाली जगह पर ही लेता हूँ, पॉइंट टू पॉइंट। इधर आएगा। अभी हमने ये इस तरीके से मार्क इसको लगा दिया है। ओके, और ये वाला जो पॉइंट था ब्लैक वाला, इस वाले पर भी यहाँ पर जो मार्किंग की हुई थी वो हल्की सी हट चुकी है, यानी कि लेकिन इस जगह मार्क लगा हुआ है, आप देख सकते हैं इस वाले कड़े पर। और इधर नहीं है, ना ही इस साइड है। तो ये वाला ब्लैक वाला हमने इस वाले पे ले लिया है और ये जो ब्लैक मैंने मार्क लगाया हुआ था ये वाला मैंने इस वाले मार्क पर ले लिया है। और ये आप पीछे के लिए भी देख सकते हैं, नीचे क्रैंक शाफ्ट के लिए। बाकी का आप यहाँ भी मार्किंग कर सकते हैं नीचे क्रैंक शाफ्ट पर, नहीं तो आप इस जगह से आप इसकी टीडीसी पोजीशन चेक करके आप इसका टाइमिंग प्रॉपर कर सकते हैं। तो अभी लगाते हैं इसकी चेन गाइड। तो ये है इसकी चेन गाइड। तो ये वाली जो चेन गाइड है ये आपको लगानी है इस साइड में। ओके, यानी कि एग्जॉस्ट साइड में। तो इसको आपको कुछ इस तरीके से लगाना होता है। तो अभी हमने इसकी टाइमिंग चेन थी पूरी कंप्लीट कर दी है। तो ये मार्किंग वाला जो एरिया था, ये जो हमने मार्क किया हुआ था वो हमने इस टाइमिंग चेन पे लगा लिया है। और जो दूसरी कैम शाफ्ट का भी मार्क था वो इस वाली साइड में चेन पर आ चुका है। और जो क्रैंक शाफ्ट है वो टीडीसी पोजीशन पर है और इसकी जो चेन गाइड थी वो हमने फिटिंग कर दी है। तो इस चेन गाइड में इस साइड में कोई भी लॉक नहीं होता, ओनली इस तरीके से ही फिक्स हो जाता है। तो इसमें जो चेन है वो साइलेंट चेन है। जो नॉर्मल चेन आती है वो अलग होती है और ये है साइलेंट चेन। तो उसको बेसिकली साइलेंट चेन बोलते हैं। ये चेन कभी ज़्यादा आवाज़ नहीं करती है। और इस साइड भी मैं आपको इसकी कैम शाफ्ट की जो लोकेशन है सेंसर की, जहाँ से कैम शाफ्ट इसमें सिग्नल लेता है, ये आप इसकी भी लोकेशन देख सकते हैं, इस तरीके से रहता है। और पीछे की जो मार्किंग है ये हमने इस जगह से ली हुई है। ओके, और पीछे का जो NS व्हील है जहाँ पर हमारा क्रैंक सेंसर फिटिंग होता है, तो NS व्हील से सिग्नल लेता है। तो इसकी जो टाइमिंग है बेसिकली ये वाला जो होल्स है ये इस वाले पॉइंट के ठीक बराबर में होना चाहिए। और ये क्रैंक सेंसर है, तो कभी भी आप इसकी मेन सील को रिप्लेस करते हैं तो इसका भी आपको टाइमिंग मिलाना पड़ता है। ओके, तो कंटिन्यूटी देखते रहिए, करते हैं इसकी बाकी की फ़िटिंग। तो अभी हम फिटिंग करेंगे इसका टाइमिंग कवर और कुछ बाकी के पार्ट्स, जैसे कि इसका इंटेक मैनिफोल्ड और एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड, और फिर इसको फिटिंग करेंगे कार के अंदर इंजन को और स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे कैसी परफॉर्मेंस है इस इंजन की और कैसा साउंड है। तो इस इंजन में जो प्रॉब्लम थी मेनली वो मैं आपको बता चुका हूँ स्टार्टिंग में इसमें। तो अभी हमने फाइनली इसका जो टैपेट कवर था, इंजन का टाइमिंग था, पूरा कंप्लीट कर दिया। उसके बाद हमने लगा दिया इसका टाइमिंग कवर पैकिंग, और ये है इसका टाइमिंग चेन कवर। तो अभी हम इस पर यूज़ कर रहे हैं सिलिकॉन ट्यूब ट्रांसपेरेंट, और इसके बाद अभी हम इसको लगा देते हैं। तो अभी हम लगाते हैं इसका टाइमिंग कवर। तो
तो ये इस तरीके से आपको उसका टाइमिंग कवर इजीली फिक्स कर देना। तो यहाँ पर आपको इसकी जो ऑयल सील है, अभी फाइनली हमने जैसा कि इसका टाइमिंग कवर था वो प्रॉपर्ली लगा दिया, और इसके जो भी बोल्ट हैं वो अभी हम टाइट कर रहे हैं। सारे बोल्टों को अभी हम इसके टाइट कर रहे हैं, और टाइट करने के बाद अभी हमने इसका ऑयल सम जो था वो खोला हुआ है, क्योंकि अभी हमने टेम्परेरी इसका जो ऑयल सम था पहले लगाया हुआ था। अभी हम इसको प्रॉपर फिक्स तरीके से लगाएंगे। तो इस जगह पर ये आप एक बोल्ट देख सकते हैं एलन की। तो ये एलन की बोल्ट खोल करके आप इसकी जो क्रैंक शाफ्ट है इस जगह से लॉक भी कर सकते हैं। ओके, यानी कि टीटीसी पोजीशन पर लेने के बाद में आप इसकी क्रैंक शाफ्ट को लॉक भी कर सकते हैं, और लॉक करने के साथ साथ आप इस बोल्ट को खोल भी सकते हैं लॉक करने के साथ। ओके, तो इस तरीके से आप इस जगह से इसकी क्रैंक शाफ्ट को भी लॉक कर सकते हैं टीटीसी पोजीशन पर। तो अभी आप देख सकते हैं टीटीसी पोजीशन पर है। 2 नंबर और 3 नंबर पिस्टन जो है वो नीचे डाउन है, और 1 नंबर और सेंटर पिस्टन है वो टॉप पोजीशन पर है टीटीसी पोजीशन पर। तो अभी हमने इसका जो टाइमिंग कवर था और इंजन टाइमिंग था वो हमने आपको बता दिया। तो इसका जो स्पेशल टूल का जो टाइमिंग किट आता है वो किट का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस लिंक पे जा करके उस टूल को भी परचेज़ कर सकते हैं। तो अभी हम लगाते हैं इसका ऑयल सम और फिक्स करते हैं इसमें ट्रांसमिशन। ये हैं इसके ऑयल सम के कुछ टूल। तो अभी हमने इसके सारे बोल्ट कम्प्लीटली लगा दिए हैं और सभी बोल्टों को टाइट कर दिया है, और फाइनल हम चेक कर रहे हैं सभी बोल्टों को। ओके, तो कम्प्लीटली सभी बोल्ट टाइट है, और अब हम इसके बाद में फिटिंग करेंगे हम इसका एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड और इंटेक मैनिफोल्ड, और इस जगह पर फिटिंग करेंगे सीए कंप्रेसर और इसका अल्टरनेटर, स्टार्टर मोटर, क्लच प्लेट, फ्लाई व्हील, और फिटिंग करेंगे फिर इस इंजन को कम्प्लीटली इस कार के अंदर जो कि इस जगह पर है। तो इस इंजन को फिटिंग करेंगे हम इस कार के अंदर, और इसके बाद स्टार्ट करके चेक करते हैं, फिर बताते हैं आपको कैसी परफॉर्मेंस है इस इंजन की और क्या साउंड है इस इंजन का। तो फिटिंग करेंगे हम इस इंजन को इस कार के अंदर। तो कंटिन्यू वीडियो देखते रहिए, करते हैं इसकी बाकी की फिटिंग। तो अभी तक हमने यहाँ पर फिटिंग कर दिया है इसका इंटेक मैनिफोल्ड और इसका वाटर पम्प, और ये कुछ इसके कूलेंट होज, पेट्रोल होज, और ये था इसका पीसीबी फ़िल्टर, और इस साइड ये है इसका ऑयल फ़िल्टर, अल्टरनेटर, आइडलर बेयरिंग, टेंशनर बेयरिंग। ओके, इसका एसी कंप्रेसर ब्रैकेट, कैटलिक कन्वर्टर, एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड, और इस जगह फिटिंग करेंगे हम इसके स्पार्क प्लग, और इस जगह पर लोकेशन है इसके कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर की, और इस साइड है इसका टेम्परेचर सेंसर जो कि है थर्मोस्टेट टेम्परेचर सेंसर। तो इसमें 2 थर्मोस्टेट वाल्व होते हैं, जो कि एक लो प्रेशर एक हाई प्रेशर होता है, और ये लोकेशन है इसकी क्रैंक सेंसर की। तो क्रैंक सेंसर के लिए इसके लिए पीछे ये बैक साइड में आप इसका सेंसर देख सकते हैं, और इसी जगह पीछे लगा हुआ है इसका नॉक सेंसर। ओके, और ये है इसकी थ्रॉटल बॉडी। तो अभी हम इसकी थ्रॉटल बॉडी को भी क्लीन करेंगे। ओके, तो अभी करते हैं इसको बाकी का पूरा फिटिंग कंप्लीट, और अभी हम कसेंगे इसका फ्लाई व्हील, क्लच प्लेट एंड प्रेशर प्लेट, यानी कि क्लच कवर। तो इसकी जो लोकेशन है फिटिंग की वो इस जगह पर है। इस जगह पर अभी हम फिटिंग करेंगे इसका प्रेशर प्लेट, क्लच प्लेट और फ्लाई व्हील। ओके, तो अभी हम लगाने वाले हैं ये इसका जो फ्लाई व्हील है इसको। तो उससे पहले आपको ये एक सिम होता है, इस सिम को लगाना पड़ता है इस ब्लॉक के पीछे, क्योंकि ट्रांसमिशन और ब्लॉक दोनों के बीच में आता है इस जगह पर। ओके, तो ये आपको इसका ही लॉक है, इस जगह पर फिक्स करना है। ओके, तो अभी हम इसके सभी बोल्टों को लगा देते हैं। लेकर आया, और उसको लगाने के बाद अभी हम लगाएंगे इसका ये क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट। तो जो क्लच प्लेट है वो बिल्कुल ओके है, कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, अभी हम इसको भी लगा देते हैं, और उसके बाद लगाएंगे हम इसका ट्रांसमिशन के बाद इस इंजन को कम्प्लीटली चढ़ाएंगे कार के अंदर।
तो अभी हमने फाइनली इसका जो क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट था वो लगा दिया है, और ये आप देख सकते हैं इसमें इतना गैप है। ओके, तो बिल्कुल ओके है अभी। और अभी हम लगाते हैं इसका ट्रांसमिशन, फिटिंग करते हैं, और फिटिंग करने के बाद तो ये इस तरीके से आप देख सकते हैं इसका जो ट्रांसमिशन है वो फिक्स हो चुका है। बोलो ओके, और अभी हम इसके सभी बोल्टों को लगा देते हैं। और ये है बाकी के इसके कुछ बोल्ट। अभी हमने इस कार का जो रेडिएटर था और इंजन असेंबली है पूरी कंप्लीट कर दिया। तो ये इसके माउंट पर यहाँ पर हमने इंजन कंप्लीट कर दिया है, और दूसरी साइड जो इसका ट्रांसमिशन माउंट था वो भी कंप्लीट कर दिया है। और इस साइड इसकी स्टार्टर, मोटर, वायरिंग, हार्नेस, एसी कंप्रेसर, अल्टरनेटर वायरिंग, इंजन ऑयल वगैरह सारी कुछ इसमें फिलिंग कर दिया है, और फिल्टर में न्यू रिप्लेस हो चुका है। ओके, तो अभी हमने यहाँ पे इसमें यूज़ कर रहे हैं नॉर्मली अभी डिस्ट्रिब्यूटर वाटर, और अभी बैटरी और सारी चीज़ कंप्लीट करने के बाद, बम्पर वगैरह लगाने के बाद हम अभी आपको चेक करेंगे कार को स्कैन करके और स्टार्ट करके, कैसी भी कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कैसा है इस इंजन का साउंड। तो कंटिन्यू वीडियो देखते रहिए, करते हैं अभी इस कार को पूरा कंप्लीट। तो वैसे तो कार पूरी कंप्लीट है, इंजन पूरा कंप्लीट हो चुका है, तो कुछ छोटी मोटी फिटिंग बाकी है, जैसे कि इसके हेडलाइट, बम्पर, ब्रैकेट वगैरह। तो अभी हमने इस कार को जैसे कि कंप्लीट कर दिया है, और उसके बाद में भी हम एक बार आपको अभी हाफ फिटिंग पे स्टार्ट करके चेक कराते हैं। तो इसका ये नीचे का सी माउंटिंग है वो भी कंप्लीट नहीं है, अनकम्प्लीटेड है। तो करते हैं इंजन को स्टार्ट। तो आप देख सकते हैं अभी ये इंजन जो है हिल रहा है पूरा इस तरीके से। ये जो हिल रहा है ये इसमें फाउंडेशन नहीं लगा हुआ है, इसलिए हिल रहा है। बाकी का आप इंजन स्टार्ट है, आप देख सकते हैं बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन पे है, कैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जर्किंग, हंटिंग वगैरह। ओके, तो करते हैं इसको फाइनल फिटिंग, उसके बाद टेस्ट करेंगे इसको। मैं आगे से जो भी इसकी हेडलाइट थी, टेल लाइट थी, जो कि फिटिंग हो चुकी है हेडलाइट वगैरह इसकी। ओके, और अभी बाकी का रह गया इसका बम्पर। तो अभी हम यहाँ पर चेक कर रहे हैं इसकी एसी गैस की लीकेज, क्योंकि उसके लिए हमें इसी कंडेंसर वगैरह, इसका कंप्रेसर वगैरह पूरा खुलता है। तो अपने लीकेज टेस्ट करने के बाद में अभी ये वैक्यूम चेक हो रहा है, फिर इसके अंदर रिचार्ज ऑयल होगा और रिचार्ज गैस होगी 134 पे। ओके, तो अभी अब इस पर जैसे ही एसी गैस रिचार्ज होती है उसके बाद में हम चेक करेंगे इस गाड़ी को स्टार्ट करके, और एसी की क्या कंडीशन है ये सभी चीज़ चेक करेंगे। तो हमने दोनों साइड की इससे ड्राइव एक्सल वगैरह पूरा कम्प्लीटली फिटिंग कर दी है। तो जैसे ही गैस रिचार्ज होती है हम आपको चेक कराएंगे अभी कार को स्टार्ट करके क्या कंडीशन है इस कार की, और एक छोटी सी लेते हैं इस कार की टेस्ट ड्राइव। तो अभी कार में गैस पूरी रिचार्ज हो चुकी है, और अभी हम यहाँ से इसको रिमूव। ओके, तो कार के अंदर जो एसी गैस थी वो रिचार्ज हो चुकी है, और अभी हम एक बार कार को स्टार्ट करके टेस्ट करेंगे। एसी जैसे ही हम ऑन करते हैं तो ये फैन जो है ऑटोमेटिकली स्टार्ट होना चाहिए, चलना चाहिए। तो ये करते हैं कार को स्टार्ट। तो चेक करते हैं कार को स्टार्ट करके। तो अभी मैं कार के अंदर आ चुका हूँ, एक बार स्टार्ट करता हूँ कार को। तो आप देख सकते हैं कार स्टार्ट हो चुकी है, ये देखिए आप आरपीएम मीटर। मैं एक्सीलेटर लगा के आपको दिखाता हूँ। कोई भी कैसा भी कोई साउंड वगैरह कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है कार के अंदर, कोई चेक लाइट वगैरह भी नहीं है। ओके, और अभी हमने यहाँ पर इसका जो एसी है वो भी ऑन कर दिया है। तो ब्लोअर की स्पीड को बढ़ाते हैं। कूलिंग आ चुकी है एसी में, बहुत ही बढ़िया तरीके से एसी जो है वो वर्क कर रहा है, वैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एसी भी आप देख सकते हैं परफेक्टली ऑन है, लो टेम्परेचर पे हमने सेट किया हुआ अभी से।
और इंजन भी बिल्कुल स्मूथ है। आरपीएम भी कोई फ्लक्चुएशन वगैरह कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है आरपीएम में। एक बार मैं आपको कार को बाहर से चेक करा देता हूँ इंजन का साउंड वगैरह। तो ये आप देख सकते हैं इंजन स्टार्ट है। कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है इंजन में। ओके, तो अभी हम फिटिंग करते हैं इसका आगे का फ्रंट बम्पर वगैरह और उसके बाद टेस्ट करेंगे हम इस कार को स्टार्ट करके ट्रायल लेके। तो फाइनली फ्रेंड्स अभी मैंने कार पूरी कंप्लीट कर दी है। ओके, और अभी हमने जैसे कि इसका जो फ्रंट बम्पर था, हेडलाइट थी, फॉग लैंप थी, वो पूरे कुछ कंप्लीट करने के बाद हम लेने वाले हैं। अभी मैंने यहाँ पर जो ट्रिप है इसको मैं 0 कर देता हूँ। तो अभी हमने जो ट्रिप है इसकी वो ट्रिप को 0 कर दिया है। ओके, और लेते हैं इस कार की अब एक छोटी सी टेस्ट ड्राइव। तो अभी इसका एसी भी वर्क कर रहा है और टेस्ट ड्राइव लेते हैं इस कार की। फाइनली फ्रेंड्स मैं अभी कार की टेस्ट ड्राइव लेकर के आ चुका हूँ और समथिंग 27 किलोमीटर मैंने कार ड्राइव की हुई है। 27 किलोमीटर लगभग मैंने गाड़ी चला चुका हूँ। ओके, और अभी आप देख सकते हैं कार स्टार्ट है, कैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई चेक लाइट नहीं। मैंने हैंड ब्रेक ऑन किया हुआ है इसलिए हैंड ब्रेक की लाइट है। ओके, तो कार परफेक्टली बिल्कुल ओके है। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।